ह्यूमन टेक्नोलॉजी कितनी भी आगे क्यों न बढ़ जाए, लेकिन कुदरत के बनाए हुए चीजों को टक्कर नहीं दे सकती है। क्योंकि ये छोटे परिंदे को ही देख लो, कैसे ये पत्ते की बीच वाली मोटी डाली को कट करता है और अपने पर में रख कर लेकर जाता है अपना घर बनाने के लिए। ऐसे ही ये छोटा सा परिंदा बहुत सारी डालियों को इकट्ठा करता है और अपना घर बना लेता है। जब भी कभी आपके बालकनी में ऐसा कोई परिंदा घर बना रहा हो तो उसे तोड़ना नहीं, क्योंकि वो अपने अंडों को सही सलामत रखने के लिए ऐसे घोंसले बनाते हैं और जैसे ही बच्चे पैदा होते हैं वो वहां से चले जाते हैं।